वेलकम बैक टू मॉम्स वर्ल्ड। कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो यहाँ देखिए काना को क्या खा रहा है। काना क्या खा रहा है? दिखाओ, इसको दिखा दो क्या खा रहा है काना। काना क्या खा रहे हो? दे दो, इसको भी दे दो, दे दो। बोलो कुछ खाओगे? कुछ खाओगे? नहीं? अच्छा ठीक, बाय कर दो, बाय कर दो, बस बस बाय कर दो, बाय। यहाँ बना रही हूँ मैं अपनी शाम की चाय। घर पे दीदी और नन्हा नहीं है, सिर्फ मैं, मम्मी, अनाया और कान्हा है। तो सिर्फ हम दोनों की चाय बन रही है, यानी मेरी और मम्मी की चाय बन रही है। तो हम दोनों चाय पियेंगे और उसके बाद मैं कान्हा के लिए काढ़ा बनाऊंगी, जिसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो अगर वो रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और मेरे चैनल पे नए हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो ये हम दोनों की चाय बन के तैयार है। अब मैं पीती हूँ और उसके बाद आपसे मिलती हूँ। तो मैंने यहाँ तुलसी का पत्ता तोड़ के रखा है। तो मैं कान्हा के लिए काढ़ा बनाऊंगी, तो मैं आपके साथ भी शेयर करूंगी कि मैं ये काढ़ा कैसे बनाती हूँ। तब तक फिलहाल मैं अपनी चाय पी लेती हूँ। लेके आ रहे। कान्हा किधर है? बच्चा पार्टी। कान्हा आ जाओ, आ जाओ, चाय चाय पी लेंगे, आ जाओ, आ जाइए। हाय कर दो, इसको हाय कर दो कान्हा। यहाँ पर मैंने लगभग 1 कप पानी या उससे थोड़ी ज्यादा पानी होगी, मैंने गर्म करने के लिए रख दिया। और जब ये गर्म हो जाएगा तो उसमें 8 या 10 तुलसी के पत्ते और थोड़ी अदरक डालूंगी। तो ये अब थोड़ा गर्म हो रहा है। इसमें मैंने तुलसी के पत्ते धो के रखे थे 8 या 10, में उसे डालूंगी, और छोटा सा अदरक का टुकड़ा। इसके बाद थोड़ी सी हल्दी, और 2 लौंग, 2 लौंग। और ये जब 1 कप का पानी आधा कप बच जाए, फिर मैं इसे उतार कर छान लूंगी। तो मैं आपको बताती हूँ कैसे। इसे थोड़ी देर के लिए हम ढक देते हैं और गैस का फ्लेम थोड़ा कम कर देते हैं। और जब तक काढ़ा उधर बन के तैयार हो रहा है, तब तक देखते हैं इधर क्या हो रहा है। स्लीपर खोल दिया। कहाँ खोल दिया? कान्हा स्लीपर, स्लीपर क्या हो गया? चलो स्लीपर पहनो। देखिए पानी आधी जल चुकी है और आधी है इसमें। अब ये काढ़ा तैयार है पीने के लिए। और अब इसे हम छान लेंगे। तो हो गया काढ़ा पीने के लिए तैयार। तो मैं इसे ही कान्हा को पिलाती हूँ। थोड़ी ठंडी कर लूंगी और 2 चम्मच या 4 चम्मच बस। तो ये काढ़ा बहुत ही इफेक्टिव होती है सर्दी और खांसी के लिए। मैं खासकर इसे अपने बच्चों को जरूर देती हूँ जब उसे सर्दी खांसी होती है। तो आप भी इसे ट्राई करें, बनाएं और कमेंट सेक्शन में बताएं कि ये आपको कैसा लगा। और अब यहाँ पे थोड़े से कपड़े पड़े हुए हैं, मैं उसे फोल्ड करती हूँ, फिर मैं आपसे मिलती हूँ।
wanna scratch it, it's making me itch. और ये रहा अनाया का दूध। लो अनाया दूध। और यहाँ अनाया कर रही है पढ़ाई और मैं बना रही हूँ खाना। तो ये बन रहा है रात। तो मैं बना रही हूँ अभी रात का डिनर, और रात के डिनर में है मिक्स वेज, रोटी और दही। अनाया के लिए मैं भी पनीर पराठा या पनीर की भुर्जी बनेगी। और मुझे बहुत स्वेटिंग हो रही है क्योंकि यहाँ बहुत गर्मी और टेम्परेचर कुछ ज्यादा ही है। और आपकी तरफ गर्मी कैसी है ये भी बताइएगा। और मेक श्योर अगर मेरा वीडियोस आपको अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक करिएगा और बहुत सारा शेयर करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।